بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون روزِ شہادت حضرت فاطمۃ الزہرا دن گزر گیا ہم سب سے پہلے آج حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پرسہ پیش کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ کو آپ کی زخمی بیٹی کا پرسہ قبول ہو چند برس پہلے میں نے ایک جملہ پڑھا تھا صاحب کا اس پہ بہت زیادہ سوالات اٹھے تھے اس سال وہی جملہ آیت اللہ میلانی نے کہا اس کو دہرایا میں جملہ پیش کرنا چاہتا ہوں سب سے بڑی بی بی کے مصائب کا جملہ کیا ہے کہا لوگوں کا جناب سیدہ کی تکذیب کرنا وہ بی بی جو میدان مباہلہ میں جا رہا ہے کہ صادق نبی کی دعا پہ آمین کہے عیسائی کہیں ہم مباہلہ نہیں کریں گے وہ ہستیاں آئے ہیں جو سچی ہستیاں ہیں ہم ان سے مباہلہ نہیں کریں گے اسی بی بی کو کہنا پڑا خدا کی قسم میں جھوٹ نہیں کہتے باغِ فدق میرے بابا نے اپنی زندگی میں مجھے دیا تھا وہ افراد جو کہتے ہیں ایسا نہیں ہوا تو کیا باغِ فدق مل گیا تھا بی بی کو سائنس نے ثابت کیا ہے کہ ایک لحظے میں اگر انسان بہت زیادہ صدمے سے گزر رہا ہو نا تو ایک لحظے میں بال سفید ہو سکتے ہیں ایک لحظے میں انسان مر سکتا ہے اور اگر کوئی ایسی بی بی ہو جو محضر رسالت میں آئے تو رسالت میں آپ کھڑے ہو جاتے ہیں اسی مقام پہ جائے کھڑی رہے اتنی دیر تک بی بی کھڑی رہے کسی نے بیٹھنے کے لیے بھی نہیں کہا اجروں کو مدد وہاں اجروں نے وہ کھلنا کی میں آرام آرام سے چل گا بی بی کے مصائب میں ایک جملہ ہے کہ ایک مرتبہ جناب فضہ نے جناب سیدہ سے کہا یہ کسی اور بی بی نے حضرت ام ایمن نے کہا بی بی آج میں خود جب باہر تھی تو میں نے دیکھا کہ علی گزر رہے ہیں مدینہ کے بازار سے لیکن لوگ علی کو سلام نہیں کر رہے ہیں سارا دن سیدہ روتی رہے علی ابن ابی طالب کو مسلمان سلام نہیں کر رہے ہیں سارا دن بی بی نے انتظار کیا شام ہوئی مولا گھر آئے یا عصر پہ مولا گھر آئے تو بی بی در پہ کھڑی تھی کہا اے ابا الحسن مجھے کسی نے بتایا ہے کہ آپ کو اب مدینے والے سلام نہیں کرتے خدا کسی غیرت مند کو ایسا وقت نہ دکھائے شیر خدا کی آنکھوں میں آنسو بہنے لگے اب بی بی نے کہا ابا الحسن چھپائیے گا مت مجھے بتائیے کیا بات یہ سچ ہے مولا نے کہا سیدہ اب یہ عالم ہے مجھے سلام کرنا تو درکنار اگر میں سلام کر دوں لوگ جواب بھی نہیں دیتے لوگ میرے سلام کا جواب بھی نہیں دیتے رونے میں آج وہ خلا کیجیے گا آپ جناب سیدہ کے مسائل مرحوم آتم سہانے سے کس نے سوال کیا کہ آقا ہمارے ممبروں سے نجف میں پڑھا جا رہا ہے
कि सैयदा दाई तरफ की करवट नहीं ले पाते थे। दरवाजे के वाक़े के बाद करवट एक तरफ पे नहीं ले पाते थे। वजह में मिंबरों से सब पढ़ रहे हैं उलमा, क्या ये बात सही है? वो आगा सुहानी रोने लगे, कहा क्या बात है? क्या नहीं, ये बात नहीं कि बीबी एक तरफ का पहलू नहीं बदल पाते थे, कभी भी करवट ही नहीं ले पाते थे। रिवायत में है बीबी करवट ही नहीं ले पाते थे, जिसे हर सांस पे महसूस होता था मेरी पसलियां जख्मी है। अजरकुमल अल्लाह, कोई बुखल ना करे मुझे, आज जल्दी नहीं है, सिर्फ मसाए पढ़ा रहा। आज हर इमाम को फुर्सा देना, हर इमाम को बहुत सदमा है जनाब सैयदा के मसाए का। मैं देख रहा हूँ आंखों में आंसू आ गए, मैं भी मसाए पढ़ना चाहता हूँ। तो तफसील बीबी के मसाइब में बहुत ज़्यादा, रिवायात में है कि हर इमाम ने याद किया, चंद चीज़ों को बीबी ने भी याद करके गिरिया किया। जानते हैं उन चीज़ों में से क्या क्या चीज़ें हैं? सबसे पहले अपने बाबा को बहुत याद किया, और जानते हैं क्या कहती थी बाबा को याद करके? कब्र मुतहर पे जाके कहती है सुब्बत अलैया मसाइब लअन्ना सुब्बत अलल अय्याम सिरना लयालिया। मर्सिया बीबी का पूरा, बाबा आपके बाद मुझ पे ऐसे मसाइब टूटे हैं। कौन से मसाइब हैं बाबा? ऐसे मसाइब टूटे हैं कि अगर दिनों पे आते वो काली रातों में बदल जाते, पहाड़ों पे ऐसे मसाइब आते वो रेजा रेजा हो जाते हैं। इतने मसाइब आए हैं। उलमा कहते हैं कि एक खातून अपने मसाइब शोहर से छुपा सकती है, अपने बाप से अपने मसाइब छुपा सकती है, अपने भाइयों से मसाइब छुपा सकती है, बेटों से मसाइब छुपा सकती है, बेटियों से मसाइब छुपा सकती है, लेकिन माँ से मसाइब नहीं छुपा सकती। तो उलमा कहते हैं जब जनाब ज़ैनब वापस आई थी ना मदीने शाम की असीरी के बाद, तो जनाब सैयदा की जब कब्र पे पहुंचे थे तो बुलंद आवाज से रो रो के कह रही थी, अम्मा आपका हुसैन मारा गया। मिलकर देखिएगा, मैं देख रहा हूं आप बर्दाश्त नहीं, अभी तो मैंने 5-10 मिनट मसाज पढ़े हैं, मैं तो पढ़ना चाह रहा हूं अभी। मिलकर देखिएगा, जनाब ज़ैनब ने बुलंद आवाज से रो के कहा, नाना के रोजे पे गए, पहले नाना के रोजे पे गए थे और जब वहां सारे मसाए पढ़ दिए थे तो जनाब ज़ैनब ने एक जुमला कहा था, नाना अगर ना महरमों का मजमा ना होता मैं कलाइयों से चादर हटाती, मैं बाजुओं के नील दिखाती, मैं आपको बताती मेरी पुष्प पे कितने ताजियाने मारे। नाना आपकी उम्मत ने बहुत ताजियाने मारे। लेकिन वहां पे बीबी रो रही थी जनाबे सैनब, लेकिन बड़े सब्र के साथ। लेकिन जब माँ की कब्र पे आई ना, एक बीबी माँ से छुपा नहीं पाती बाप को, अपने मसाइब को छुपा नहीं पाती। अब मैं तो जरूर देखिएगा जुमला पेश करो, मुझे माफ कर दीजिएगा। तो जनाबे सैनब कुबरा ने रो के कहा, अम्मा मैं आपके लिए करबला से हदिया लाई हूँ। बीबी ने जल्दी से सामान खोला, एक कुर्ता निकाला, कुर्ता निकाल के कब्र पे बिछा दिया, कहा अम्मा ये आपके हुसैन का कुर्ता है। उलमा कहते हैं कब्र पे जलजला सा आने लगा, जनाब ज़ैनब ने कहा अम्मा बर्दाश्त नहीं हुआ, अम्मा आपने कुर्ता देखा, मैंने शिमर को सीने पे सवार देखा। मेरा भाई यहाँ पे कोई बेहोश ना हो जाए, मैं देख रहा हूँ चेहरे को पुरसा दे रहे हैं। बस भी जनाब सैयदा को इमाम हुसैन से बड़ी मोहब्बत थी। अजरकुमल अल्लाह,
जनाबे ज़ैनब से मौला हसन ने, औलाद से हर माँ को मोहब्बत होती है, अगर देख सके तो देखिएगा, हर माँ को औलाद से बड़ी मोहब्बत होती है। और अगर माँ को पता हो ना कि बेटे के गले पे खंजर ने चलना है, तो वो गले का बोसा बहुत ज्यादा देगी। और फिर वसीयत भी की ज़ैनब, जब हुसैन आखिरी मरतबा है तो मेरी तरफ से गला चूम लेना बस भाई। अब जनाबे सैयदा, जब मैं कुछ मसाइल पढ़ नहीं सकता, मजबूरियां हैं, बहुत से सब जुमले हैं, तो मैं इशारतन किनायतन जो जुमले पेश करूंगा, सुन लीजिएगा। जब पूछा किसी ने मौला हसन से, मैंने कल जुमला कहा था वहीं से बात आगे बढ़ा लो, क्या देखा आपने जो आप इतना तड़प के रोते हैं? मेरी माँ चक्की पीस रही थी, दरवाजे पे दस्तक हुई, अली को बाहर निकालो, मौला दो मरतबा पहले आ चुके थे, कहा खबरदार अब ना आना, बैत का मुतालबा ना करना, मैं बैत नहीं करूंगा, चले जाओ, मैं कुरान की शान नज़ूल जल्दी जल्दी जमा कर रहा हूँ, पैगंबर की वसीयत थी, तो आप हुजरे में कुरान करीम के और आप खोल रखे आयात का शान नज़ूल, जब मैं कुरान का काम कर रहे हैं, मौला कहते मेरी माँ सहन में थी, दरवाजे पे दस्तक हुई, अचानक बहुत जोर जोर से कोई दरवाजे पे, मुझे नहीं मालूम हाथ जोर जोर से मार रहा था या लाते मार रहा था, तब मेरी माँ ने चक्की को छोड़ा, बुरका संभाला, बहुत तेजी से दरवाजे पे आए, दोनों हाथ दरवाजे पे रखे और एक जुमला कहा, मैं तुम्हारे नबी की बेटी दरवाजे के पीछे खड़ी हूं। एक ने आवाज देखा, वह इन चाहे नबी की बेटी हो, दरवाजा खोलो का रुक जाओ, मैं दरवाजे के पीछे हूं। एक ने कहा आग लगा दो, बोला हसन कहते जैसे जलता हुआ दरवाजा, मेरी माँ पीछे हटी, किसी ने लात मारी, दरवाजा गिरा, बीबी ने दरवाजा संभाला, दरवाजा बीबी पे गिर गया, बीबी ने आवाज दी फिजा इलेकी, फिजा मेरा मोहसिन शहीद हो गया। अज़रकुम अल्लाह, एक मर्तबा जनाब अमीर अलैहिस्सलाम घर से बाहर आए, हुजरे से बाहर आए, दरवाजा गिराने वाले के गिरबान में हाथ डाला, जमीन पे फेंका, सीधे पे पांवों के जुमला कहा, मुझसे रसूल खुदा ने वादा लिया था, यानी मेरे पास तलवार ना उठाइएगा, ये सब पलट जाएंगे, अगर मुझसे रसूल खुदा ने वादा ना लिया होता मैं तुम्हें जिंदा ना जाने देता। एक ने दूसरे से कहा, अली लड़ेंगे नहीं, गले में रस्सी डालो, मेरी तरफ देखिएगा, मैं पढ़ नहीं पाऊंगा। जनाबे सैयदा ने उसी हालत में मौला की अबा में हाथ डाला, कहा मैं अपने मौला सरताज को ले जाने नहीं दूंगी। एक आदमी ने अपने गुलाम कुनफुस से कहा हाथ छुड़ा, उसने हाथ पे जुल्म किया, बीबी के हाथ से अबा छूट गई, मेरे बाबा की अबाला, पढ़ूंगा छोड़ दू, फिजा मैं अपने बाबा के मरकज पे जाऊंगा, मैं तो भी पढ़ना चाह रहा था, फिजा मैं अपने बाबा के मरकज पे जाना चाहती हूँ, मेरे बाबा का अमामा ला दे, सारी बीबियां जमा हुई, जनाब उम्मे अमन आ गई, जनाब अस्मा सब आ गई। एक मरतबा जनाब सैयदा ने बीबियों का सहारा लिया, बाबा का ऐसा हाथ में लिया, मेरी तरफ देखिएगा, जब कोई चलता है ना तो कदम उठते हैं, और जब कोई चल नहीं ना रहा होता तो कदम पांव पे हाथ खींचते हैं, बीबी के कदम जमीन पे उठ नहीं रहे थे, हाथ खींच रहे थे। जनाबे सैयदा को मरकज रिसालत पे लाया गया, बीबी ने आके जुमला का कहा, बाबा
हमारा हक छीना, मैंने शिकवा नहीं किया बाबा, घर में फाके हुए मैंने शिकवा नहीं किया बाबा, मेरा मोहसिन शहीद हुआ बाबा, मैंने कभी आपसे गिला नहीं किया, लेकिन बाबा आज मेरी आंखों के सामने मेरे सरताज को गिरफ्तार किया गया बाबा, आज मैं बद्दुआ करने आई हूँ। वहां मस्जिद नबवी में जनाब सलमान मौला के सामने खड़े थे, हाथ तलवार पे, मौला जैसे इशारा मिले, मौला ने एक मरतबा देखा, कुछ देखने के बाद का सलमान रोजा रसूल पे जाओ, तो मौला मैं आपके बारगाह से जाना नहीं चाहता का, सलमान जल्दी जाओ, सैयदा बद्दुआ करने वाली है। तो मौला कैसे मालूम का, सलमान देखते नहीं मस्जिद नबवी की दीवारें उठती हुई नजर आ रही है, सलमान जल्दी जाओ, सैयदा से कहना अली के हक का वास्ता है, बद्दुआ न करे। जनाबे सलमान आका फिजा सैयदा से कहो पर्दा करने में आ रहा हूँ, इसका मतलब है बीबी ने बालों को बिखरा दिया था। मैं देख रहा हूँ बर्दाश्त नहीं कर पा रहे, आ रही तबकात आ रहे हैं, ये चलते रहेंगे, सुनते रहिएगा। एक मरतबा जनाब सैयदा ने हाथों को बलन किया, मैं भी पढ़ूंगा, मैं भी मसाज नहीं यहाँ पे तर करूंगा, आराम आराम से, ये मुसलसल होना बड़ा मुश्किल काम है, आंसू खुश्क हो जाते हैं, सीने में दर्द होने लगता है, कमर टूटने लगती है, कमजोरी महसूस होने लगती है, ये मुसलसल रोना जनाब ज़ैनब का काम है, ये मुसलसल रोना किसी सैयद सज्जाद का काम है, मैं और आप कहाँ मुसलसल रो पाएंगे। बस एक मरतबा जनाब सलमान का बीबी, मौला कहते मेरे हक का वास्ता बद्दुआ ना कीजिएगा, तो बीबी ने फरमाया का बाबा मैं अली की वजह से बद्दुआ करने आई थी, लेकिन अली की वजह से बगैर बद्दुआ किए वापस जा रही हूँ। बस भैया बीबी घर में थी, सारे मदीने की खवातीन आने लगी मिलने के लिए, तो अब हर बीबी घर जाके एक ही बात कहती, सैयदा बहुत रोती है और कुछ अफराज से बहुत सख्त नाराज है। का क्या कहती है, हर मदीने के घर में एक बात होने लगी, क्या बस एक ही बात कहती है, जब मैं अपने बाबा से मिलूंगी ये मेरे घर पे आने वाले, मैं सबसे पहले इनका शिकवा करूंगी, बाबा ये आग लाए थे। अजरक मल्ला, बस भाई ज्यादा जहमत नहीं दूंगा, 5 से 10-15 मिनट बस, बर्दाश्त कर पाएंगे। अजरक मल्ला, जनाबे अमीर, जनाबे इमाम हसन हुसैन बीबी को मुसलसल दिलासा देते, अब आखिरी आखिरी अय्याम में बीबी के शबे शहादत कर देना, एक दिन बीबी ने बुलाया काफी, जरा अस्मा को बुला लाओ। अस्मा मुझे एक बात का बहुत ज्यादा सदमा है। कभी भी क्या बात, का जब मेरा जनाजा उठेगा ना तो कुछ नामहरमों को मेरा कद मालूम हो जाएगा। तो जनाब अस्मा ने कभी भी, जनाब जाफर तैयार की बेवा थी हजरत अस्मा, बीबी जब हम हबशा गए थे ना हिजरत करके, तो वहाँ लोग जनाजे ताबूत में उठाते थे, उसमें कुछ पता नहीं चलता था, क्या अस्मा मेरे लिए ताबूत बना दे, मेरे लिए ताबूत बना दे, मैं वसीयत कर जाऊंगी जनाजा रात में उठाना, मैं अली से वसीयत कर दूंगी जनाजा रात में उठेगा ताबूत में उठेगा, मैं हाथ जोड़ के कहूं बीबी जरा कूफे में आके देखे, आपकी बेटियां मजमाए आम में, हाथों में पत्थर, बागियों के नारे। बस पे जनाबे अस्मा ताबूत बना लाए, बीबी ने कहा अस्मा बहुत दुआएं दी जनाबे सैयदा ने, अस्मा यही मेरा ताबूत है, बहुत खुश है बीबी आज मेरे लिए ताबूत बना दिया। अस्मा ने कहा या अबल हसन गसलनी बिलैल, मासूम को सिर्फ मासूम गुस्ल दे सकता है, आप खुद मुझे रात में गुस्ल दीजिएगा, मुझे रात में कफन दीजिएगा, कफन ने बिलैल वहन्नत ने बिलैल वसल्ले अलैहि बिलैल वदफन ने बिलैल, रात में मुझे गुस्ल दीजिएगा, हुनूत भी रात में दीजिएगा, फिर मेरा जनाजा रात में खुद ही पढ़ाइएगा, या अली मुझे कब्र में खुद उतारिएगा।
दफनाने के बाद कुछ देर बैठ के मुझसे कलाम कीजिएगा, फिर चले जाइएगा। फिर एक जुमला कहा, या अली जब मुझे दफना दे ना, मेरी कब्र का निशान ना बताइएगा, मदीने वाले मेरी कब्र पे भी ना आए, मेरा बेटा मेहदी जब तक मेरा बदला ना ले। बस भाई, मौला भी बहुत रोए, बीबी भी बहुत रोए। फिर एक जुमला कहा कि मेरे बच्चों को मेरी बहुत आदत है, या अली मेरे बाद शादी कर लीजिएगा, ऐसी महल आइएगा मेरे बच्चों पे जिसे मेरे बच्चों से बड़ी मोहब्बत हो, मेरे बच्चे मेरी मोहब्बत के आदी है। बीबी ये कैसी वसीयत है, बीबी जानती है ये अली है, आने वाली उम्मुल बनीन होगी, ये बीबी की वसीयत मौला को नहीं उम्मत को है। ओ मुसलमानों, मेरे बच्चों को ना सताना, इन्हें प्यासा ना रखना, मैंने बड़ी जहमतों से पाला है, मेरी बेटियों को बाजारों में ना ले जाना। अजरा को मेरा नाम सांस लेने में भी पढ़ूंगा, मैं तो देख रहा हूँ कुछ लोग बर्दाश्त नहीं कर पा रहे। बस भाई, बीबी ने वसीयत की, एक दिन आया बीबी ने बुलाया, फिर जरा कुछ बीबियों को बुला दे, जो बनी हाशिम की खवातीन थी बीबी बार बार उन्हें बुलाती। फिर एक दिन बीबी ने कहा कि आज मेरा आखिरी दिन है, खुदा की कसम बड़ी जिम्मेदारी से जुमला कहने वाला, दुनिया का कोई 18 बरस का मर्द हो, लड़का हो लड़की हो, मरना नहीं चाहता। बीबी शहादत वाले दिन बड़ी खुश थी और पहले से दुआएं मांग रही थी, इलाही अजल वफात मेरी मौत भेज दे, मैं जीना नहीं चाहती। मुस्तनद जुमला बीबी की दुआ का, परवरदिगारा मैं जीना नहीं चाहती, मेरी शहादत को भेज दे। आखिरी दिन आया का ऐसा, बड़ी खुशी खुशी वसीयत की, ये मेरा आखिरी दिन, मैं अपने बाबा के पास जा रही हूँ। फिर रोके जुमला कहा, फिजा जब मेरे बेटे आए पहले खाना खिला देना, बाद में बताना माँ मर गई। मैंने सारे मसाज छोड़ दिए, अब नहीं पढ़ता, बस मैं 5 से 10 मिनट की जहमत दूंगा। बीबी की शहादत हो गई, मैंने सब छोड़ दिया। इमाम हसन हुसैन घर आए, जब घर आए ना तो जनाब फिजा ने जनाब असमा ने आंसू साफ कर लिए, जनाब फिजा ने कहा शहजादों खाना खा लीजिए। इमाम हसन ने सर उठा के कहा, फिजा आपने कभी देखा हमने माँ के बगैर खाना खाया हो? अब एक मरतबा जनाब फिजा के आंसू बहने लगे। बीबी के हुजरे का दरवाजा बंद था, दोनों शहजादों ने दरवाजा खोला, देखा माँ का जसद मुतहर है, दोनों आगे बड़े बुलंद आवाज से रोने लगे, मेरी तरफ देखिएगा, दोनों ने अम्मा में उतारे, रोगेगा अम्मा अम्मा आप छोड़ के चली गई। जनाब फिजा ने चाहा कि मैं शहजादों की तवज्जो को बांट दूं, कहा शहजादों अपने बाबा को जाके खबर कर दीजिए, मौला अली मस्जिद नबवी में थे, साहबा का मजमा था, एक मरतबा दोनों शहर इमाम हसन हुसैन आए, दाएं तरफ से मौला हसन बाएं तरफ से मौला हुसैन, मौला अली के गले में बाहें डाली रोते हुए, न जाने कान में क्या कहा, शेर खुदा बुलंद आवाज से रोने लगे। जब बुलंद आवाज से, मेरी तरफ देखिएगा, जब बुलंद आवाज से रो रहे थे ना, मौला ने खैबर का दर उखाड़ा, कभी नहीं कहा मेरे कमर टूट गए, मरहब हारिस अंतर को पछाड़ा, कभी नहीं कहा कमर टूट गई, आज मस्जिद की दीवार का सहारा लिया, जब खड़े हुए कहा आज मेरी कमर टूट गई। एक ने कहा याली कभी शेर भी रोते,
क्या बात है बैसन हो रहे का फातिमा ने मुझे छोड़ दिया। सब लोग आगे आए कह अली जनाजा कब होगा, क्या कोई मेरे घर ना आए, सैयदा की कुछ वसीयत है। या मेरा भाई होश हो गया, बस भाई मुझे नहीं मालूम मैं पढ़ पाऊं कि ना पढ़ पाऊं, दो जुमले और पढ़ूंगा। अब ना मुझसे पढ़ा जा रहा है, ना आप में सुनने की ताकत है, बस 5 मिनट की जहमत दूंगा। मौला घर आए, बीबी की वसीयत है मुझे रात में गुस्ल दीजिएगा, मदीने वालों को जनाजे में ना आने दीजिए, पता ना चले किसी को रात में। एक और वजह थी रात में गुस्ल देने की, बीबी नहीं चाहती थी अली मेरे जख्मों को देखे। गयूर इमाम जब पूछा मौला कौन से जख्म थे का, एक पसलियों पे निशान था, एक दाएं बाजू पे निशान था। अजरक मेरा बस भाई, रात की तारीकी में मौला ने कफन दे दिया। आप जानते हैं ना जब कफन दे देते हैं तो विदा करने के लिए बुलाया जाता है। मौला ने कहा फिजा जरा मेरे बच्चों से कहो माँ से विदा कर ले, मेरा वादा जो अब तक नहीं रोया वो जरूर रोएगा। अजीब और गरीब तारीख में जुमले हैं ये, रवायात अजीब है। कहा फिजा जरा मेरे बच्चों से कहो माँ से विदा कर ले। इमाम हसन आए, माँ से लिपट के रोने लगे, अम्मा आपकी जुदाई बर्दाश्त नहीं होती। जनाबे जैनब आए, फिर जनाबे उम्मे कुलसूम को लाए। जनाबे जैनब ने कहा बाबा हो सके तो मुझे माँ के साथ दफना दें। अब मौला उलमा कहते हैं मौला अली ने कहा फिजा मेरा हुसैन कहाँ है। जनाबे फिजा ने फरमाया कहा मौला हुसैन कहते हैं अगर मेरी माँ फखरे मरियम है ना तो फिर मैं फखरे ईसा हूँ, जब तक माँ नहीं बुलाएगी मैं नहीं आऊंगा। मौला हुसैन आके खड़े हो गए दरवाजे पे, दोनों हाथ रखे, अम्मा मुझे बुला ले। कफन के बंद खुले तो हाथ बरामद हुए। मेरा दिल कहता है माँ ने कहा होगा मेरे गरीब, मेरे प्यासे, मेरे मजलूम, माँ के पास आ जा, मैं छोड़ के नहीं जा रही, मैं पास रहूंगी, मैं करबला साथ आऊंगी। मेरे लाल जब तू सुल्तनत से गिरेगा मैं पुरके का दामन फैलाऊंगी, जब खंजर चलेगा मैं करतन पे उंगलियां रखूंगी। मेरे लाल सारी दुनिया तुझे छोड़ दे मैं तेरे पास हूँ। आपने जुमले सुन लीजिए, उस मकाम पे जनाबे जिब्राइल नाजिल हुए। जब आए ना मौला हुसैन माँ से लिपट के रोने लगे, जनाबे जिब्राइल आए, कहा या अली अल्लाह कहता है हुसैन को फातिमा से जुदा कर दो। सारे फरिश्तों ने इबादत छोड़ दी है, वो कहते हैं परवरदिगारा तूने किस हुसैन की माँ को उठा लिया। अजरक को मलंगा मुझे नहीं लगता था बर्दाश्त कर पाऊंगा, और पढ़ दूं मैं पढ़ूं या छोड़ दूं, बाप बर्दाश्त नहीं कर पा रहे। बस भाई रात की तारीकी में जनाजा चला। आप मेरी तरफ देखिए तो आखिरी जुमला पढ़ो और कुछ नहीं पढ़ूंगा। आप जानते हैं ना कब्र के अंदर एक जनाजा लेने वाला होता, दूसरा जनाजा देने वाला होता। 14 लोग जनाजे में सैयदा के, इमाम हसन हुसैन कमसिन थे, बाकी सपना महरम थी। मेरे भाई मौलाना की भी तबीयत खराब हो रही, कोई आज सैयद ऐसा ना हो जिसकी आंख में आंसू हो। अगर कोई आपके पहलू में बैठो तो गले लगा के पुरसे दी दिएगा, कहिएगा आपके अजदाद को रोने की इजाजत नहीं थी, जब बीबियां रोती थी उन्हें ताजियाने मारे जाते थे।
पेश कर रहा हूं। जनाबे अमीर ने जसद मुतहर को हाथों पे उठाया जनाबे सजदा के, फिर देखा कब्र में कोई नहीं तो रोकेगा, या रसूल अल्लाह अपनी अमानत वापस ले ले। क्यों कहा अमानत? जब जनाबे सजदा की शादी हुई थी ना मौला से, तो रसूल खुदा ने जब बेहद दिया, हाथ में हाथ दिया तो कहा या अली फातिमा मेरी अमानत है। आज मौला ने कहा या रसूल अल्लाह अपनी अमानत ले ले। कब्र मुतहर से तो हाथ बुलंद हुए, मौला ने लाशा दिया। मेरा दिल कहता है कहा होगा या रसूल अल्लाह, आराम से लाशा लीजिएगा, ये वो फातिमा नहीं जो आपने मुझे दी थी। इस फातिमा का पहलू शिकस्ता है, बाजू जख्मी है, ये बहुत रो के आई है, दरवाजा गिर गया था। अल्लाह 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 अभी तो मैंने अक्सर मसाइल छोड़ दिए इससे पहले कि नौहा शुरू हो। आज कोई अपने लिए कुछ ना मांगे। सैयदा बड़ी मजलूमा, सब लोग रो रहे हैं ना, अहले बैत के जनाजे बड़ी मजलूमियत के जनाजे हैं। यहां दादी का लाशा, अली ने रसूल खुदा को दी जनाबे अमीर ने, वहां पोती का लाशा, शाम के जिंदान में किसी गले में तौक वाले इमाम ने जंजीरों के साथ जब कब्र में रखना चाहा होगा तो आवाज भी होगी, ओ महतर के अजादार बाबा अपनी बेटी का जनाजा ले लीजिए। मैं हाथों का बलंद कीजिएगा दो दुआ के जुमले, जो मेरे भाई हालत बहुत गैर है, यकीन माने पढ़ने की ताकत नहीं रही, आएगा मिल के दो जुमले हमें जमाना से अर्ज करें। या साहेब जमान, आज आप जन्नतुल बकी में कुर्सा लेने खड़े होंगे, लेकिन ना वहां जरी है, ना रोजा है, ना गुंबद है, एक टूटी हुई कब्र है और बाकी कब्रें भी टूटी हुई है। इमाम जमाना जब भी शहादत आती होगी हाथ वल फकार पे रख के अल्लाह से कह दोगे परवरदिगारा मुझे इज्जत दे, मैं अपनी दादी के बदले लूं। परवरदिगारा हमें इमाम जमाना का जहूर देखना नसीब फरमा, परवरदिगारा हमारे मौला राका के जहूर में ताजील फरमा, हमारे मकामात मुकद्दसा की हिफाजत फरमा। आखिरी दुआ पेश करो, परवरदिगारा जन्नतुल बकी तामीर होता देखना नसीब फरमा। परवरदिगारा जब वहां जाते हैं ना तो जी करता अपने रुखसार कब्र पे लगाए, वो खाक अपनी आंखों पे लगाए। परवरदिगारा हमें बार बार जिंदगी में जन्नतुल बकी की जनाब सैयदा की ज्यारत नसीब फरमा, आखिरत में बीबी की शफात नसीब फरमा। ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين